स्पेस जो देखने में बहुत ब्लैक और खामोश नजर आता है, असल में यहाँ पर इतना कुछ हो रहा है जो ना तो हम देख सकते हैं और ना ही समझ सकते हैं। नासा के प्रोब्स ने स्पेस में कुछ ऐसी अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिनको सुनने के बाद हर इंसान का दिमाग दंग रह जाता है। आखिर ये आवाज किसकी थी और कहां से आई, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वैस रियाज और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं यूनिवर्सल टॉक। दोस्तों, आज से करीब 48 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने एक स्पेस प्रोब इंटरस्टेलर स्पेस के लिए रवाना किया था। ये स्पेस प्रोब वॉयेजर 1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 48 सालों से नासा के बेस स्टेशन से कांटेक्ट में है। वॉयेजर 1 को ऐसे मिशन पर भेजा गया था जहां से इसके वापस आने की कोई उम्मीद नहीं थी। ये स्पेस प्रोब डीप स्पेस में 61,500 किलोमीटर की स्पीड से ट्रैवल कर रहा है। इस वक्त ये हमसे बहुत दूर खला के अंधेरों में तैरता हुआ हमें हमारे सोलर सिस्टम और इस यूनिवर्स के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, और स्पेस के इस हिस्से को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। एक दिन नासा के साइंटिस्ट को वॉयेजर 1 की तरफ से एक ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो सबके रोंगटे खड़े करने वाला था। जब इस सिग्नल को डिकोड किया गया तो इसमें एक ऐसी अजीबोगरीब आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने रिकॉर्ड की थी। हमारी दुनिया से करोड़ों किलोमीटर दूर स्पेस की गहराइयों में वो क्या चीज थी जिस आवाज ने साइंसदानों के रोंगटे खड़े कर दिए। ये आवाज अर्थ से करीब 1400 करोड़ किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई थी, और ये एक ऐसी आवाज थी जो खत्म या कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। साइंसदानों ने कई दिनों तक इंतजार किया, लेकिन ये आवाज खत्म तो दूर की बात कम भी नहीं हो रही थी। देखते ही देखते 1 साल गुजर गया, और फिर दूसरा साल, और फिर पूरे 3 सालों के बाद इस अजीबोगरीब आवाज की इंटेंसिटी में कमी आई। ये आवाज वॉयेजर 1 की 48 साल की हिस्ट्री में रिकॉर्ड होने वाली सबसे लंबी आवाज थी, जिसने साइंसदानों की नींदें उड़ा रखी थी। लेकिन इस आवाज के अलावा एक और चीज भी थी जो साइंसदानों को बहुत परेशान कर रही थी। जी हाँ, जिस पॉइंट पर वॉयेजर 1 ने इस आवाज को रिकॉर्ड किया था, पूरे 3 सालों के बाद वो इस पॉइंट से 160 करोड़ किलोमीटर दूर जा चुका था, लेकिन फिर भी ये आवाज वैसी की वैसी ही थी। 160 करोड़ किलोमीटर, यानी ये डिस्टेंस इतना ही हुआ कि जमीन से चांद तक के 4000 चक्कर लगाने। स्पेस में इतने ज्यादा डिस्टेंस पर फैलने वाली आवाज आखिर आ कहां से रही थी? इसी बात ने बड़े बड़े रिसर्चर्स और साइंटिस्ट को चकरा कर रख दिया था। एक बात तो कंफर्म थी कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई ना कोई ऐसी ताकत जरूर है जो इस आवाज की वजह बन रही है, लेकिन स्पेस में तो कोई आवाज ही नहीं होती, तो आखिर इसको रिकॉर्ड कैसे किया गया? ये बात सच है कि स्पेस में जाते साथ ही कानों पर किसी भी किस्म की आवाज नहीं पड़ती। हत्ता कि स्पेस वॉक के दौरान एस्ट्रोनॉट के बिल्कुल बराबर में कोई धमाका ही क्यों ना हो जाए, वो धमाका दिखेगा तो सही, लेकिन इसकी आवाज कानों तक नहीं पहुंच पाएगी। आवाज जिसको हमारे कानों तक पहुंचने के लिए हवा और एटमॉस्फेयर की जरूरत होती है, ये दोनों चीजें ही स्पेस में मौजूद नहीं होती। इसी वजह से स्पेस में किसी भी किस्म की आवाज ट्रेवल नहीं कर पाती। स्पेस में साउंड वेव्स तो ट्रेवल नहीं कर सकती, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेस में बआसानी ट्रेवल कर सकती हैं। बेशक हमारे कान इन वेव्स को सुन नहीं सकते, लेकिन वॉयेजर 1 ने इन वेव्स को रिकॉर्ड करके अर्थ तक भेजा ताकि हम इसको डिकोड करके सुन सके। यही वो अनोखी आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से भेजी थी। कुछ साइंसदानों का कहना है कि ये आवाज स्पेस में मौजूद प्लाज्मा वेव्स की वजह से आई होंगी, जबकि कुछ रिसर्चर्स का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर ऐसी कोई ताकत मौजूद है जिनकी एनर्जी की वजह से ये आवाज पैदा होती है। वो कौन सी एनर्जी है और इनकी एनर्जी आवाज पैदा क्यों करती है, ये सोचने, समझने और जानने की काबिलियत हम इंसानों के पास अभी तक नहीं है। वॉयेजर 1 अपने एंटीना से ये वेव कैप्चर करके इनको रेडियो सिग्नल में कन्वर्ट करता है और फिर अर्थ की तरफ ट्रांसमिट कर देता है। बेशक ये मैसेज लाइट की स्पीड से ट्रेवल करता हो, फिर भी इसे अर्थ पर मौजूद नासा के एंटीनास तक पहुंचने में
21 घंटे लग जाते हैं। ये पहली बार नहीं था कि वॉयेजर 1 ने नासा को कोई अजीब आवाज भेजी हो। इससे पहले भी नासा स्पेस से कई अनोखी आवाजें रिकॉर्ड कर चुका है। 2007 में भी एक ऐसा ही वाकया हुआ था जिसने साइंसदानों को हैरत में डाल दिया था। रिसर्चर्स को स्पेस में कुछ ऐसे सिग्नल मिले जो किसी भी तरह से नॉर्मल नहीं थे। खामोशी के आलम में कुछ ऐसी आवाजें आने लगी जो आधे सेकंड में ही गायब हो जाती थी। ये आवाजें सुनकर ऐसा लग रहा था कि शायद कोई एलियन वॉरशिप लेजर बीम से वॉयेजर 1 पर हमला करने की कोशिश कर रही है। रिकॉर्ड होने वाली आवाजें, जिन्हें फास्ट रेडियो बर्स्ट कहा जाता है, कुछ ऐसी थी। ये आवाज सुनकर साइंसदानों को एक बात तो कंफर्म हो गई थी कि हम जितना डीप स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, हम उतना ज्यादा ही सवालों में उलझते जाएंगे। रिसर्चर्स का मानना है कि ये रेडियो बर्स्ट ब्लैक होल या फिर करोड़ों लाइट ईयर्स दूर किसी सुपरनोवा एक्सप्लोजन का नतीजा हो सकता है। कई रिसर्चर्स का तो ये भी मानना है कि दूसरे प्लेनेट में एलियंस हमसे बहुत ज्यादा एडवांस हैं और वो अपनी स्पेसशिप को इन रेडियो बर्स्ट की मदद से चार्ज करते हैं। शायद इनमें से कुछ रेडियो बर्स्ट हमारे वॉयेजर 1 से टकरा गए हों या सिर्फ इसके बराबर से गुजरे हों। लेकिन इस अजीब आवाज की हकीकत अभी तक किसी को भी मालूम नहीं। दोस्तों, ऐसी आवाजें सुनने के लिए हमें इतना ज्यादा दूर जाने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि हमारे सोलर सिस्टम से भी कई ऐसी आवाजें रिकॉर्ड हुई हैं। जुपिटर का चांद, जिसका नाम गैनमेड है, इससे भी बहुत खौफनाक आवाजें रिकॉर्ड हुई। ऐसे ही सैटर्न से नासा ने कई अजीबोगरीब आवाजें रिकॉर्ड की थी। वॉयेजर 1 जो पिछले कई सालों से हमें आउटर स्पेस की पिक्चर्स और इंफॉर्मेशन फराहम कर रहा है, दुख की बात तो ये है कि अनकरीब हम इसे हमेशा हमेशा के लिए खोने वाले हैं। नासा का कहना है कि वॉयेजर 1 के पास सिर्फ इतनी पावर मौजूद है कि वो हमसे सिर्फ 5 से 6 साल तक कांटेक्ट में रह पाएगा। इसके बाद हमारे पास सिर्फ इसकी कुछ तस्वीरें ही रह जाएंगी। दोस्तों, आपकी क्या राय है कि ये आवाज किसकी थी और कहां से आई? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। थैंक यू एंड सब्सक्राइब।